मुसलमान ईद की किमें कूफे सन 40 हिजरी आई मुसलमान कूफे किमें ईद की थी पर ईद फितर दी मैं पैदा की थी ईद फितर दी मुसलमानावो मेरी सैन दी ईद मुका के ओ आई पहली ईद औलाद अली को बिच कूफे पियूं दफा मातम करी मातम दफना जी बाबा हाथ न जोड़ा नौकरा आई पहली ईद औलाद अली को बिच कूफे प्या दफना सदके किबला अरमान केड़ी गल है सदके जावा अरमान केड़ी गल है जितने हल्के दिमाग में बैठे हो पढ़दा पिया रे हसदे लोग बाज़ारा विच वो हसे नैन यतीम बना के और रही चिरताई रोंदी शाम दी मलका गल वीर अब्बास ना हाय मैं सदके जड़ी यादी आई बाबा धिया रुल गईया नी वाह भाई वाह वाह भाई वाह रोमन वाले लोगों आइया हुई अली दिया इज्जतदार धिया कूफे अली बादशाह दा मामूल जिंदगी होवे एक दी रोजा मौला हसन को अफ्तार करने आए एक दी मौला हुसैन को अफ्तार करने आए एक दी बीबी ज़ैनब कोल एक दी बीबी कुलसूम कोल बस्ती जाम वाले 18 माह रमजान दी अफ्तारी दा बंदोबस्त आई अली दी बे औलाद दा अली घर चाय नकल मार क्या दिन कुलसूम बचड़ा मैनू नमक चारे मैं रोजा अफ्तार कर खिलना बीबी अंदर गई है शरबत जाम बना के बाहर आई है हकल मार कर दे मेरा गमीर बाबा हर रोज जो नमक नाल अफ्तार करे ना है बाबा मैं तुहाडे वास्ते शरबत जाम बना के खिलाइया अली हकल मार का दिल ज़ैनब मेरे नेड़े आ बीबी ज़ैनब करीब आई है अली बादशाह ने भरे होया जाम शरबत दा बीबी ज़ैनब दे हाथ दे के पिया दिल ज़ैनब बचड़ा ए बाबे दी अमानत रख छोड़ बीबी ज़ैनब आदिए बाबा धी जो है प्यार नाल बनाई पीदा क्यों नहीं अली आदन ज्यादा कीते रखवेंदा पिया को मेरे नालों ज्यादा जरूरत हो सी हर कोई सुता है अली नु नींदर नहीं आई हाय मैं सदके हर कोई सुता है अली बादशाह नु नींदर कोई नहीं आई अली बादशाह की हालत केड़ी है कै वेले हसन दे हुजरे दे बारू कै वेले हुसैन बादशाह दे हुजरे दे बारू कै वेले धिया दे हुजरे दे बारू आके अली रो रो के आदे न आया होवा कूफे न वेखो आ यतीमी दा सदमा अज़ादारों अली अपने हुजरे चाए अली दरवाजा बंद किया अली नु नींदर नहीं आई अधरा दवेला हुण मैं मसाहब पढ़ने वेखी ना कर दे पासे भाईजान अधरा दवेला अली बादशाह दे हुजरे दे दरवाजे ते दस्ता कोई अली आदर कौन हौलो आवाज पिया दे बाबा मैं तेरा बेटा हसना आवाज ये हसन अधरा दवेला क्यों आया आदा बाबा मैं